सबका फिजिक्स गुरु आदित्य सर यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज का हम लोगों का जो विषय है वो क्लास 12th के बच्चों के लिए है। बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है आज। बच्चे चाहे यूपी बोर्ड में हो या सीबीएसई बोर्ड में हो या किसी भी अनदर बोर्ड में भी हो, इससे रिलेटेड एवरी बोर्ड में एक क्वेश्चन कंपलसरी है पूछा जाता है, चाहे वो थ्योरी के टर्म में हो चाहे वो न्यूमेरिकल के टर्म में पूछा ही जाता है। जो हम लोगों का टॉपिक्स है, वो जो विषय है वो ये है आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन। इसी को हम आज एक्सप्लेन करेंगे, या इसी को पूछा जा सकता है एनर्जी क्वांटम ऑफ रेडिएशन क्या। आइंस्टाइन ने 1905 ईस्वी में फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को एक्सप्लेन किया प्लांक की क्वांटम थ्योरी के हेल्प से, और इसके लिए आइंस्टाइन को 1921 ईस्वी में नोबेल प्राइज दिया गया। उनके हिसाब से था कि कोई भी लाइट की जो एनर्जी है, वो फोटॉन लाइट की जो एनर्जी है एमिट हो रही या एब्जॉर्प्शन हो रही है फोटॉन एनर्जी के टर्म में, मतलब फैक्टरों तथा बंडलों के टर्म में। क्वांटम ने प्लांक की क्वांटम थ्योरी यह कहती है किसी भी सोर्स ऑफ एनर्जी से एनर्जी का इमेशन या एब्जॉर्प्शन फैक्टरों तथा बंडलों के टर्म में होती है। मतलब एक पैकेट व एक बंडल की जो एनर्जी होती है वह एनर्जी होती है E = h में। उस पैकेट व बंडल की एनर्जी को हम फोटॉन एनर्जी कहते हैं। h मीन्स प्लांक कांस्टेंट, म्यू का मतलब है फ्रीक्वेंसी। h की जो वैल्यू होती है, h की जो वैल्यू है वो है 6.63 इंटू 10 की पावर -34 जूल इंटू सेकंड। म्यू की वैल्यू चेंज वेरिएबल है, लेकिन h की वैल्यू क्या है? कांस्टेंट है। अब हम लोग बात करते हैं, आइंस्टीन ने कहा कि जब किसी भी मेटल के सरफेस पर, मान लेते हैं यह एक मेटल है, उसका मान लेते हैं मेटल है, इस पर कोई भी फोटॉन एनर्जी इंसिडेंट होती है, मान लेते इस पे इंसिडेंट हुई फोटॉन एनर्जी h में। यह फोटॉन एनर्जी जब किसी मेटल के सरफेस पे इंसिडेंट होती है तो यह टोटल एनर्जी किसी भी एक इलेक्ट्रॉन को क्या कर देता है? ट्रांसफर कर देता है। मतलब किसी एक इलेक्ट्रॉन यह टोटल एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता है। इस फोटॉन एनर्जी का उस टाइम इसका अस्तित्व समाप्त हो जाता है। मतलब अब इसके पास में, इस इलेक्ट्रॉन के पास में कितनी एनर्जी है? h म्यू एनर्जी। इस h म्यू एनर्जी को इलेक्ट्रॉन यूज करता है टू वे में। क्या बताया पहला वे? ए पार्ट ऑफ फोटॉन एनर्जी, उस फोटॉन एनर्जी का एक पार्ट यूज करता है किसमें? बाय एन इलेक्ट्रॉन टू जस्ट क्रॉस ओवर द सरफेस बैरियर। मतलब इस फोटॉन एनर्जी का एक पार्ट एनर्जी वो यूज करता है इलेक्ट्रॉन इस सरफेस का जो बैरियर है, मतलब जहां पर वो बाउंडेड है, उससे रिलीज होने में, इमिट होने में एक्सपेंड कर देता है। अब जो रिमेन्स पार्ट ऑफ एनर्जी है, रिमेनिंग पार्ट ऑफ द फोटॉन एनर्जी इज यूज्ड इन गिविंग ए वेलोसिटी टू द इमिटेड फोटो इलेक्ट्रॉन। मतलब अब देखो फिर से कि जब कोई फोटॉन एनर्जी किसी मेटल के सरफेस पर इंसिडेंट होता है तो यह अपनी टोटल एनर्जी किसी एक इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर कर देता है। यह इलेक्ट्रॉन टोटल एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता है। अब जब इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब कर लेगा तो वह जिस ऑर्बिटल में है, अब वहां से उस ऑर्बिटल की जो बाउंडेड एनर्जी है उससे ज्यादा हो जाती है। अब इलेक्ट्रॉन उस ऑर्बिटल से रिमूव होने, और ऑर्बिटल से जब रिमूव होता है तो मेटल एटम के सरफेस से रिमूव होने के लिए उसे कुछ एनर्जी चाहिए। तो उस फोटॉन एनर्जी का सम पार्ट एनर्जी वह एक्सपेंड हो जाती है
इलेक्ट्रॉन को इस बैरियर, जो सरफेस का बैरियर है, उससे एक्सपेंड हो जाता है, बैरियर से रिमूव होने में एक्सपेंड हो जाता है। जो एनर्जी बचती है इलेक्ट्रॉन को, वह फोटॉन एनर्जी उससे वेलोसिटी प्रदान कर देता है, जिससे वो मूव करती है। तो यहां पर यह इसकी काइनेटिक एनर्जी हो गई और यह इसका वर्क फंक्शन, मतलब इलेक्ट्रॉन मेटल के सरफेस से रिलीज जब होता है, उसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट ऑफ एनर्जी क्या कहलाती है? वर्क फंक्शन। और यह एनर्जी क्या है? काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी व वर्क फंक्शन की वैल्यू का सम किसके इक्वल? फोटॉन एनर्जी के। यदि इस तरह समझे कि मान लेते हैं फोटॉन एनर्जी 20 जूल है, मान लेते हैं कितनी जूल है? 20 जूल है। तो इस 20 जूल का 10 जूल एक्सपेंड हो जा रहा है, इलेक्ट्रॉन एक्सपेंड कर रहा है। चाहे भाई आर्बिटर से रिमूव होगा, कुछ एनर्जी वहां एक्सपेंड हो जाएगी। जब इलेक्ट्रॉन आर्बिटर से रिमूव हुआ तो उसके पास पॉजिटिव आयन है, एटम है, उनसे कोलाइड करेगा। जब कोलाइड करेगा तो वहां कुछ एनर्जी एक्सपेंड हो जाएगी। अब इस तरह ये सरफेस तक पहुंचने में वह कुछ एनर्जी को क्या कर देता है? एक्सपेंड कर देता है। जब एक्सपेंड कर देता है तो वह एनर्जी की यहां से रिलीज होने तक वह जितनी एनर्जी को एक्सपेंड करता है, उसी एनर्जी को हमने क्या कहा? वर्क फंक्शन। क्या कहा? वर्क फंक्शन। वह वैल्यू कितनी, उससे किससे रिप्रेजेंट करते हैं? फाई से। अब जो एनर्जी बच रही है वह एनर्जी उस इलेक्ट्रॉन को वेलोसिटी प्रदान कर देती है, जिससे वो मूव करता है। तो काइनेटिक एनर्जी प्लस वर्क फंक्शन इक्वल टू फोटॉन एनर्जी। तो अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी से हम कह सकते हैं काइनेटिक एनर्जी प्लस वर्क फंक्शन इक्वल टू फोटॉन एनर्जी, या फोटॉन एनर्जी इक्वल टू काइनेटिक एनर्जी प्लस वर्क फंक्शन। तो वर्क फंक्शन का मतलब है, वर्क फंक्शन इक्वल होता है एच म्यू नॉट थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, या थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी या वर्क फंक्शन की वैल्यू हो गई एच म्यू नॉट। मान लेते हैं उस इलेक्ट्रॉन का मास कितना है? यम, और वह अपने मैक्सिमम वेलोसिटी से क्या करेगा? मूव करेगा। मैक्सिमम वेलोसिटी कितनी? वी मैक्सिमम। तो उसकी काइनेटिक एनर्जी होगी K इक्वल 1/2 mv मैक्सिमम स्क्वायर। तो वर्क फंक्शन प्लस काइनेटिक एनर्जी इक्वल फोटॉन एनर्जी। आप इसे लिख सकते हैं। इसके बाद एच म्यू फोटॉन एनर्जी प्लस इक्वल एच म्यू इक्वल वर्क फंक्शन एच म्यू नॉट प्लस काइनेटिक एनर्जी 1/2 mv मैक्सिमम स्क्वायर। तो सर ये प्लस है, इस साइड आएगा माइनस होगा, तो आपके पास होगा 1/2 mv मैक्सिमम स्क्वायर इक्वल एच म्यू माइनस एच म्यू नॉट। तो यहां से एच कॉमन ले लें तो आपके पास बचेगा म्यू माइनस म्यू नॉट 1/2 mv मैक्सिमम स्क्वायर, ये के काइनेटिक मैक्सिमम। यह इक्वेशन ही आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन है फ्रीक्वेंसी के टर्म में। यदि पेपर में पूछता है वेवलेंथ के टर्म में तो कैसे फाइंड करेंगे? यदि फ्रीक्वेंसी के टर्म पूछता तो आप यहां तक ही एक्सप्लेन करेंगे, लेकिन यदि वेवलेंथ के टर्म फाइंड करने को कहता है तब आप जानते हैं म्यू इक्वल होता है सी अपॉन लैम्डा। म्यू इक्वल होता है सी अपॉन लैम्डा। आपने पढ़ा होगा वेलोसिटी इक्वल फ्रीक्वेंसी इंटू वेवलेंथ। तो फ्रीक्वेंसी इक्वल वेलोसिटी अपॉन लैम्डा। तो यहां किसकी वेलोसिटी? लाइट की वेलोसिटी अपॉन वेवलेंथ म्यू। और थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी इक्वल हो जाएगा आपके पास में सी अपॉन लैम्डा नॉट। तो ये वैल्यू यहां पर रख दो। तो के मैक्सिमम इक्वल 1/2 mv मैक्सिमम स्क्वायर इक्वल एच सी अपॉन लैम्डा माइनस सी अपॉन लैम्डा नॉट। यहां से सी कॉमन ले लें तो आपके पास हुआ एच सी
1/λ माइनस 1/λ नॉट। यह फार्मूला हुआ वेवलेंथ के टर्म में और यह फ्रीक्वेंसी के टर्म में। ठीक, इसी आस्टीन ने कुछ कंक्लूजन निकाला, इस हेल्प से फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को एक्सप्लेन किया। उन्होंने कहा कि यदि म्यू जो फोटॉन एनर्जी की फ्रीक्वेंसी है वह थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से मिनिमम है, मतलब मेटल सरफेस की जो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है उससे यह फोटॉन एनर्जी की फ्रीक्वेंसी मिनिमम है, उस कंडीशन में काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? नेगेटिव। यदि काइनेटिक एनर्जी नेगेटिव हुई तो काइनेटिक एनर्जी नेगेटिव पॉसिबल नहीं है, ये इम्पॉसिबल कंडीशन है, ये पॉसिबल नहीं होगा। इसका मतलब यदि यह कंडीशन है तो उस मेटल के सरफेस से इलेक्ट्रॉन का एमिशन नहीं होगा। ठीक, यदि जो इंसिडेंट लाइट है उसकी फोटॉन एनर्जी की फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से मिनिमम है तो उस मेटल के सरफेस से इलेक्ट्रॉन का एमिशन नहीं होगा। ठीक, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी नेगेटिव होगा और काइनेटिक एनर्जी नेगेटिव पॉसिबल नहीं है। दूसरा क्या, यदि फ्रीक्वेंसी वही हम रखें, फ्रीक्वेंसी को इसी को रखते हैं, फ्रीक्वेंसी यही बना है, फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रखते हैं और इसकी इंटेंसिटी लाइट की इंक्रीज करते हैं, तब भी उसकी काइनेटिक एनर्जी पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। ओके, दूसरा टर्म की बात करें, यदि यहां पर देखिए, यदि इंसिडेंट फोटॉन एनर्जी फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा है तो उस कंडीशन में उस मेटल के सरफेस